आज बहुत अजीब घटना हुई। आज मेरा फ़ोन मुझसे कुछ मांगा। कैन यू बिलीव इट? और उसको देते देते मैंने कुछ पा लिया। मेरी लाइफ स्लो से फास्ट हो गई। आप सोच रहे होगे ये क्या बोल रहा है। मेरा फ़ोन मुझे कहता है कि अगर आप मुझे एक एम ट्रेन भी नहीं दिला सकते तो फिर आप मेरे क्या लायक। मैंने कहा, एम ट्रेन? मैं आपको ट्रेन कहाँ से ला के दूँ? तो वो शुरू हो गया। एम ट्रेन, एम स्पेस ट्रेन या फिर एम डैश, ये ऐप है, ये ऐप का लोगो है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट। एम ट्रेन एक ऐप है? क्या तुम मुझे ऐप के लिए यहाँ बुला रहे हो? सो लेट्स ओपन द ऐप। ऐप खोलते ही पहला स्क्रीन ये आता है जहाँ पे मोस्ट फ्रिक्वेंटली यूज्ड फीचर्स है, जैसे कि ट्रेन्स की अवेलेबिलिटी फाइंड करना बिटवीन दी टू स्टेशंस। मतलब आपको जहाँ से निकल के जहाँ पे जाना है वो डेस्टिनेशन डाल दीजिए। आपको कोड पता होने की ज़रूरत नहीं है, आप शहर का नाम डाल दीजिए, शहर का नाम और कोड ऑटोमेटिकली पॉपअप हो जाता है। अच्छा, तुम्हारा मतलब कि आज से मुझे ट्रेन बुकिंग के लिए अपनी सेक्रेटरी को बोलना नहीं पड़ेगा। ठीक है, और बता मेरे फ़ोन। आप डेस्टिनेशन डाल दीजिए और फिर आपके पास दो ऑप्शंस है। एक तो सीट अवेलेबिलिटी, मतलब सीट अवेलेबल है, अगर फुल है तो अभी वेटिंग स्टेटस क्या है, ये सारी जानकारी पता चलती है। एंड द सेकेंड वन इज सर्च ट्रेन्स, कि मतलब इंस्टेड ऑफ अवेलेबिलिटी आप ये दो स्टेशन के बीच में कौन से ट्रेन है और वो कौन से दिनों पे आते हैं, उसका इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा। एक मिनट, अगर मैंने पहले से बुकिंग कर दिया है तो? द सेकेंड ऑप्शन इज पीएनआर। अगर आपने ऑलरेडी बुकिंग कर दिया है और आपका वेटिंग स्टेटस है या फिर आरएसी स्टेटस है या फिर और कोई भी स्टेटस है, तो उसका अगर अपडेशन आपको चेक करना है तो आप ये ऑप्शन से चेक कर सकते हो। एक सेकेंड, अगर मुझे ट्रेन का नाम पहले से ही मालूम हो तो मैं क्यों भला सर्च करूं? आपके पास अगर ट्रेन का नंबर है या फिर आपके पास ट्रेन का नाम है तो उसके रिगार्डिंग डिटेल्स आप पता कर सकते हो। सुपर्ब। सर्च विंडो पे क्लिक करते हो तो पहले कुछ पॉपुलर स्टेशंस आते हैं और उसके बाद अल्फ़ाबेटिकली सारे स्टेशंस आते हैं। आप सिलेक्ट भी कर सकते हो। अभी मैं मुंबई सिलेक्ट कर रहा हूँ। मुंबई में भी मुझे चार ऑप्शंस आए। वन इज़ मुंबई, दैट इज़ कॉमन, जिसका कोड CSTM है। सेकेंड वन इज़ सेम मुंबई CSTM। थर्ड इज़ मुंबई सेंट्रल एंड फोर्थ वन इज़ मुंबई सेंट्रल बट MMCT। एक मिनट मेरे मोबाइल, सबको अपने बराबर मत समझ। कितने मुंबई याद रखूंगा? सो यू डोंट हैव टू वरी। आप उसमें से कोई भी स्टेशन सेलेक्ट कर लो तो मुंबई के सारे स्टेशन से आपको ट्रेन्स के बारे में पता चलेगा। इंस्टेड ऑफ मुंबई CSTM, जो लिस्ट में ट्रेन दिखाई है वो मुंबई सेंट्रल BCT या फिर मुंबई सेंट्रल MMCT से छूट रही है, तो आपको दिखाई तो जाएगी, बट जब आप उस ट्रेन को सिलेक्ट करोगे तब आपको एक पॉपअप आएगा और बोला जाएगा कि आपने मुंबई CSTM सिलेक्ट किया है, लेकिन ये ट्रेन मुंबई BCT से निकलती है। वाह, ये तो मेरी पर्सनल सेक्रेटरी की तरह ही है। तो अभी मैं सिलेक्ट करता हूँ सीट अवेलेबिलिटी पे। तो देखिए, आज 2 तारीख है, 2 जून के डेट में जितने भी ट्रेन्स अवेलेबल है अभी 8:30 बजे है, 8:26 बजे है। सो 8:30 से लेकर अगले 120 दिन तक, एज एन आज 2 जून है, तो अगर मैं आगे आगे जाऊँ तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 29 सितंबर को 120th 120वां दिन आता है। वाह, 3 महीने बाद की वैकेशन ट्रिप का भी अभी से ही अवेलेबिलिटी चेक कर सकता हो। और अगर आज के दिन की ट्रेन हो जो छूटने वाली हो तो? जो भी ट्रेन्स ऑलरेडी छूट गई है स्टेशन से आज के डेट में, वहाँ पे स्टेटस आता है इट इज़ ऑलरेडी डिपार्टेड। अच्छा, और तुम सीट्स के बारे में क्या बता रहे थे? ओके, कल्याण एक्सप्रेस जो सुबह 8 बजे छूटती है कल, उस पर मैंने क्लिक किया। उसकी अवेलेबिलिटी 2 सीटर 39 है CC। और अगर इस ट्रेन पे मैं क्लिक करूँ तो मुझे सारे स्टेशन जहाँ पे वो ट्रेन रुकती है, अभी आज के डेट पे जो ट्रेन चल रही है 2 जून, वो अभी कौन से स्टेशन पे है, चलो वो आज दोपहर कोई 12 बजे पुणे पहुँच गई है। कल के ट्रेन का स्टेटस, कोच पोजीशंस की, कौन सा कोच कहाँ पे आने वाला है, उसकी सीटिंग अरेंजमेंट कैसे होगी। सुपर्ब। ट्रेन से एक कहानी याद आ गई। एक बार जब मैं ट्रेन से जा रहा था, रात को ऐसी नींद लगी कि स्टेशन ही मिस हो गया। क्या बताओ, बहुत गड़बड़ हो गई थी। सो यू कैन जस्ट सेट एन अलार्म। अगर आपको 11:45 को लोनावला को उतरना है और आप सोना चाहते हो ट्रेन में, या फिर आपका ध्यान नहीं रहने वाला है ऐसा आपको लगता है, तो आप सिर्फ इस आइकॉन पे क्लिक करके, जो राइट साइड में क्लॉक का आइकॉन है, आप अलार्म सेट कर सकते हो कि लोनावला आएगा 11:45 को। अलार्म सेट करना है मुझे
24 मिनट पहले या फिर 29 मिनट पहले 5-5 मिनट के इंटरवल पे आप अलार्म सेट कर सकते हो। क्या बात है, पैसेंजर की इतनी फिक्र। ये एम ट्रेन और वो ऑनलाइन बुकिंग वेबसाइट, इसने तो लाइफ सेट कर दी। अब इससे ज़्यादा कोई क्या मांगेगा। अगर आपने यहाँ पे देखा होगा सीट अवेलेबिलिटी पे क्लिक करने के बाद कि यहाँ पे बुक का ऑप्शन भी आता है। सो ये टिकट अवेलेबल है मुंबई CSTM का। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ और बुक पे क्लिक करता हूँ तो मुझे IRCTC की वेबसाइट पे लेके जाता है, जहाँ पे आप वो टिकट बुक करा सकते हो। पर पता है क्या, ये सब के लिए इंटरनेट और डेटा चाहिए। कि अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है और आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपको SMS द्वारा उसका जो भी करंट रनिंग स्टेटस है वो SMS द्वारा मिल जाएगा। ट्रेन से ट्रैवल कर रहे होते हैं और आपको ट्रेन कहाँ पे है वो जानना होता है, और इंटरनेट नहीं चल रहा है, GPS नहीं काम कर रहा है, तो गूगल मैप्स पे भी चेक नहीं कर सकते आप। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट करोगे तो आपको वाया SMS उस ट्रेन का करंट स्टेटस भेज दिया जाएगा। अब हम जाते हैं ऑफलाइन मोड पे। आप जैसे देख पा रहे हो मैं डेटा बंद कर रहा हूँ और फिर से मैंने सोर्स डाला मुंबई और डाला डेस्टिनेशन डाला गोवा, सीट अवेलेबिलिटी, स्विच ऑन इंटरनेट। इंटरनेट नहीं है तो एक ऑप्शन है बैक या फिर एक है सर्च ऑफलाइन। सर्च ऑफलाइन में ये ऐप आपको वही सारा एग्जैक्ट डेटा देता है, सकते हो। यहाँ पे PNR नंबर डालोगे तो आपको आपका स्टेटस मिल जाता है टिकट का। और यहाँ पे आप ट्रेन का नाम या फिर ट्रेन का नंबर अगर आपको याद हो, आप रोज़ ट्रैवल करते हो, आपको ट्रेन के नंबर्स पता है या फिर ट्रेन का नाम पता है, तो आप ये यहाँ पे डाल सकते हो। बड़े स्टेशनों में जाओगे तो स्टेशन बहुत बड़े होते हैं, 15, 16, 18 डिब्बे होते हैं, तो डिब्बा ढूंढना मुश्किल होता है। वो प्लेटफॉर्म पे एक कागज़ लगाया होता है। अगर आप जल्दी में आप 10 मिनट पहले पहुँचने वाले हो तो आप स्टेशन पहुँचने तक ये ऐप खोल के डिब्बे का एग्जैक्ट पोजीशन पता करवा सकते हो। अब यहाँ पे और एक फीचर है कि कैंसल्ड और रीस्केड्यूल्ड ट्रेन। आपकी ट्रेन रीस्केड्यूल हो गई है या फिर कैंसिल हो गई है तो उस सब का इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। और अगर ट्रेन के दौरान कोई हेल्पलाइन नंबर है, किसी को फ़ोन करके मदद मांगनी हो तो। नेक्स्ट टैब है हेल्प, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो और आपको इमरजेंसी नंबर्स पता नहीं, सो दीज आर इम्पॉर्टेंट हेल्प नंबर्स। 182 इज़ सिक्योरिटी, 138 इज़ मेडिकल इमरजेंसी। स्टेशन पे हो या फिर ट्रेन में हो और एक स्टेशन पे उतर के अगला ट्रेन पकड़ने वाले हो तो इंक्वायरी के लिए। कैटरिंग का कंप्लेंट, अगर आपका खाना अच्छा नहीं है, उसे ठीक तरह से बनाया नहीं गया है, और अगर आपका बर्थ, फिर वो कोई भी ट्रेन हो, क्लीनिंग आपके कोच का और टॉयलेट का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इट्स नेसेसरी कि आप खुद भी उसे क्लीन रखें, और अगर वो क्लीन नहीं है तो आप इस नंबर पे SMS करके, फॉर दैट इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको अपना PNR नंबर भेजना होगा कि जिस ट्रेन से आप ट्रैवल कर रहे हो, जो जर्नी कर रहे हो। मोबाइल, मेरी तरफ से इस ऐप डेवलपर को थैंक यू बोल देना। क्या ये काम मुझे करना पड़ेगा? अरे कुछ तो सीखो एम ट्रेन से। नाउ दिस इज़ फीडबैक। अगर इस ऐप से रिलेटेड आपको कोई फीडबैक देना है कि मेरे फ़ोन में ये फ़ीचर नहीं चल रहा है या फिर मुझे रिजोल्यूशन में ये प्रॉब्लम आ रहा है, ऐप स्लो चल रहा है, तो कोई भी कंप्लेंट आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर दे के यहाँ पे फीडबैक के नीचे आप अपना प्रॉब्लम लिख सकते हो और सबमिट कर सकते हो। न्यूज़, जितनी भी रेलवे से रिलेटेड, फिर वो लोकल हो या फिर नेशनल न्यूज़, आपको यहाँ पे मिल जाएगी एक के नीचे एक, कर सकते हो। अबाउट में डेवलपर्स इन्फॉर्मेशन है। 2 ऑप्शंस, अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है या फिर आपको हिंदी नहीं आती है, सो 2 लैंग्वेज के ऑप्शंस अवेलेबल है और आपको सारे ऑप्शंस हिंदी में आएंगे। अगर आप हिंदी से कंफर्टेबल नहीं है या फिर इंग्लिश प्रेफर करते हैं तो आपको सारे ऑप्शंस इंग्लिश में आएंगे। तो दिस इज़ इट, ये ऐप के बारे में इंफॉर्मेशन है। ये ऐप का साइज़ बहुत ही कम है, ऐप इन्फो में आप चेक करोगे। सुपर्ब। क्या आपने एम ट्रेन ऐप डाउनलोड किया?